सूखी खांसी कफ से परेशान है तो हम आपको ऐसे घरेलू नुस्खे बताते हैं जिससे खांसी में आराम मिल सकेगा। सूखी खांसी में शहद रामबाण है। ये ना सिर्फ गले की खराश बल्कि गले के इन्फेक्शन को भी दूर कर देता है। हल्दी एंटीबायोटिक का काम करती है। ये भी गले के इन्फेक्शन को ठीक करती है। अदरक से भी सूखी खांसी या जैसी भी खांसी हो बहुत फ़ायदा मिलता है। तो जो भी खांसी से परेशान है, चाहे बूढ़ा बच्चा जवान हो, कोई भी हो, इस रेमेडी से उसको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। तो चलिए इस रेमेडी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए लिया है हमने यहाँ पर जो भी सामग्री है वो मैं बता देती हूँ। 1 चम्मच लेना है शहद, ओरिजिनल हो तो ज़्यादा फ़ायदा होगा। अदरक का टुकड़ा है 2 इंच का। लौंग है 6 से 7 लौंग है। फूल वाली लौंग होनी चाहिए जिसकी यहाँ पर फूल होता है। 1 चम्मच काली मिर्च है और उसकी आधी लौंग है। और हल्दी है, सेंधा नमक है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। एक खल पत्ता ले लेंगे और खल पत्ते में हम काली मिर्चें और लौंग इन दोनों को डालकर पीसकर इसका एक पाउडर बना लेंगे। अगर आपके पास खल पत्ता ना हो और आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बनाना चाह रहे हो तो आप इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी बना के रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए खलबत्ते में मैंने इस काली मिर्च और लौंग को पीस लिया है। अगर आप ज़्यादा बारीक पीसना चाहते हैं तो ज़्यादा बारीक पीस सकते हैं। तो चलिए अब हम ले लेंगे एक बाउल और अदरक का टुकड़ा जो हमने लिया है 2 इंच का, इसको एक ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेंगे। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो मिक्सी में ही पीस सकते हैं। और इसको छानने के लिए यहाँ पर आप मलमल के या सूती कपड़े का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। उससे ये बहुत ही आसानी से छन जाएगा। या फिर आप इसे एक चाय की छन्नी से भी छान सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे ग्रेट हो गया है। अब यहाँ पर शहद में हम इसका रस निकाल लेंगे। 1 चम्मच हमें इसका रस चाहिए। तो यहाँ पे चाय की छन्नी ले ली है और इस छन्नी से हम इसको छान लेंगे। एक चम्मच शहद में 1 चम्मच ही हमें अदरक का रस चाहिए होता है। तो यहाँ पे देखिए शहद में मैंने अदरक का रस मिला लिया है। अब इसमें हम मिला लेंगे 1 चुटकी के बराबर हल्दी पाउडर है और 1 ही चुटकी है इसमें सेंधा नमक। 1 से 2 चुटकी डाल सकते हैं। सेंधा नमक ही डालें, ये भी गले के इन्फेक्शन को दूर करता है। इनको मिला लेंगे। और अब इसमें हम मिलाएंगे जो हमने काली मिर्च और लौंग को पीसा था। तो इसका रेशो कितना रखना है ये मैं बता देती हूँ। यहाँ पे देखिए मैं हाथ पे इसको दिखा रही हूँ। हमें लेना है ये 4 चुटकी। ये देखिए अगर आप किसी बच्चे को पिला रहे हैं, 1 से 2 साल का बच्चा हो तो बस 1 चुटकी ही डालें। और अगर किसी बड़े के लिए बना रहे हैं, जैसे मैं ये किसी बड़े के लिए बना रही हूँ तो मैं ये 4 चुटकी डाल दूँगी। तो बस इसको अब आपको ले लेना है सुबह खाली पेट
और रात को सोते वक्त एक चम्मच, मतलब 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच रात को सोते वक्त लेना है। और ये आजमाया हुआ नुस्खा है, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा आपको। अगर फ़ायदा हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेमेडी कैसी लगी। चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।